हेलो दोस्तों, आज मैं रंग बिरंगे टुकन पर एक पेंटिंग बनाने जा रही हूँ, साथ में एक छोटी कहानी भी। रंग बिरंगे टुकन की कहानी। अफरीन ने जंगल में एक अनोखा पक्षी देखा। उसका चोंच लाल, पीला और हरे रंग का था और शरीर काले और पीले रंग का। यह पक्षी एक ऊंची डाल पर बैठा था, जैसे जंगल का राजा हो। उसकी मीठी आवाज सुनकर अफरीन बहुत खुश हुई। उसने सोचा, प्रकृति के ये रंग कितने अद्भुत हैं। वह धीरे धीरे आगे बढ़ी, लेकिन जैसे ही वह पास पहुंची, पक्षी पंख फैलाकर उड़ गया। उसने जाना कि पक्षियों का असली घर जंगल है और हमें उनके लिए पेड़ों को बचाना चाहिए। वह मुस्कुराई और वापस घर लौट आई, अपने इस नए दोस्त की याद लिए। धन्यवाद दोस्तों। तो फिर मिलते हैं अगली पेंटिंग में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और
और कृपया मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।